असल नाजरीन आपका हमारे ए डी आर उर्दू चैनल में खैर मकदम है आज हम आपके सामने उर्दू कवायद के सिलसिले में बात करेंगे यानी उर्दू कवायद को हम पढ़ेंगे के कवायद. हमारे सिलेबस में अगर हम देखें जो मेन्स का सिलेबस है तो उसमें सबसे पहले जो हम देखते हैं है. इसी तरह से हमारे सिलेबस में इल्मे नहव है ये दोनों है हम इन दोनों को डिस्कस करेंगे एक एक करके सबसे पहले तो आप ये देखिए कि ये कवायद है कवायद कायदा की जमा है कायदा की जमा है जिसके माने हैं उसूल कानून ये इसके माने कवायद कहते किस को कवायद हम कहते हैं है जिस जिसमें जुबान सही सही इस्तेमाल करने का तरीका मालूम हो उसे अवायद कहते हैं इसमें आपको ये डेफिनेशन अगर पूछा जाए तो आप समझ जाएंगे इसके लिए खास बात ये है जुबान से मतलब जुबान से अगर मतलब हम देखें तो जुबान का यानी क्या क्या होता है सही बोलना सही लिखना लिखना और सही पढ़ना ये तीनों चीजें होनी चाहिए आपको तो आप इसकी डेफिनेशन ऐसे भी कर सकते हैं कि जिसमें ज़ुबान को सही बोलना सही लिखना और सही पढ़ने का तरीका मालूम हो उसको कवायद कहते हैं ये जब हम समझ गए हैं समझ लेने के बाद अब ये बात समझिए कि इस कवायद के पांच अकसाम हैं यानी कवायद की पांच किस्में हैं देखिए कवायद की पांच अकसाम या फिर किस्में है इस कवायद की पांच किस्में हैं पहली किस्म अगर आप देखें तो पहली किस्म होती है हिज्जा इसी तरह से दूसरी किस्म होती है इलम सर्फ तीसरी किस्म होती है इलम ये हो गया इसी तरह से चौथी किस्म होती है बलागत इसी तरह से पांचवी किस्म होती है इलम अरूज आप इसको अच्छी तरह से याद रखिएगा अब इसके डेफिनेशन बहुत जरूरी है समझना कि आपको एक एक पॉइंट आपको ये डेफिनेशन ही के जरिए से एग्जाम में पूछा जाता है क्या है कि इल्मे हिज्जा किसको कहते हैं इल्मे हिज्जा हम कहते हैं के ऐसा इल्म जिसमें में हरफों से बहस की जाए उसे इलमे हिज्जा कहते क्लियर हो होगे ये छोटा सा डेफिनेशन है आपको हर जगह याद रखना है इसका की पॉइंट आप ये याद रखिएगा कि जिसमें हर्फों से बहस की जाए उसको इल्मे हिज्जा कहते हैं अगर आपने इनको छोड़ दिया है तो आपकी ये तारीफ नातिस और अधूरी रह जाएगी इसी तरह से अगर आप देखें इसके एग्जाम्पल में अगर आपको लिखना होगा तो कैसे उनकी शक्लों उनकी सूरतों उनके हरकत उनके सकनान से इसी में बहस की जाती है एग्जाम्पल में सीन प्लस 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 नून ये है ये भी देखिए हरफ है हर, ये भी हरफ है ये भी हरफ है ये भी हरफ है यानी अभी तक आपने जो तो अलिफ बे ते, ते, इस तरह से ते, जीम जीन हाखा पढ़ा है वो सारे के सारे हरूफ हैं और इसी से इसकी बहस की जाती है ये इसकी मिसाल होगी। गई एग्जाम्पल हमने ये दी अब यहाँ दूसरी तारीफ हमें करनी है क्या चीज़ है दूसरा उसकी इल्में सर्फ।, इल्में सर्फ हम किसको कहते हैं इल्म सर्फ कहते हैं कि ऐसा इल्म जिसमें यहाँ पर ऐसा इल्म जिसमय इसे बहस की जाए लफ्जों के तबयर और तबदुल के उलट उलटफेर बदलाव फेर से बहस की जाए उसको सर्फ कहते हैं आप देखिए डेफिनेशन सेम रहने दीजिए सिर्फ इतने का इजाफा इसमें कर लीजिए आपकी डेफिनेशन पूरी हो जाएगी लफ्जों से इसमें बहस होती है अब यही चीज हमने जो यहां लिखा है कि सी अलिफ वाव नून अब इन्हीं को आप यहां पर एग्जांपल में दे दीजिए हम बता रहे हैं कैसे अब यहां पर उसको अगर इक्वल करेंगे आप सीन प्लस अलिफ प्लस वाव प्लस नून इसको इक्वल कर दीजिए तो क्या हो जाएगा ये बनेगा सावन इसका मतलब है कि इसमें हर्फों को जोड़ करके इस एक नया लफ्ज बनाया जाता है जब वो लफ्ज उसी को हम लफ्ज बोलते हैं जब उसको हम जोड़ देते हैं तो ये जुड़ गया है ये लफ्ज बन गया है अब इसी से दूसरा लफ्ज भी यानी इन्हीं प्रूफ को हम उलट पलट देंगे तो एक नया लफ्ज भी बन सकता है जैसे हम एक और लफ्ज इसी से आपको बनाकर दिखाते हैं नून नौ कर देते हैं अलिफ दे देते हैं सीन दे दिए नवाज हो गया इस तरह से आप देख रहे हैं कितनी आसानी से लफ्ज बदल गए इस तरह से हम नून को अखीर में कर देते हैं आ, वा सन हो जाएगा इस तरह से हम एक لفظ और कर देते हैं वानस कर देते हैं अगर हम सीन से पहले नून कर दिए तो ठीक है यहीं से अगर काट दिए हम एक لفظ और नास कर सकते हैं एक لفظ और हो गया इस तरह से अब देख लीजिए कि एक ही चंद حروف लिखे थे उन حروف से हमने कई अल्फाज बना लिए उन्हीं को हम कहते हैं कि समय उससे बहस की जाती है ये डेफिनेशन कभी आप नहीं भूलेंगे तो इसीलिए आप याद रखे एग्जाम में पूछा जाता है कि जिसमें लफ्जों से बहस की जाती है उसको क्या कहते हैं उसको इल्म कहते हैं अब आपको यह बात समझना आ गई यानी वो है कि इसका जो हिजा में हम हरफों से छोटी इकाई से बास करते हैं तो इसमें आकर के उन्हीं को जोड़ देते हैं उससे बहस करते हैं अब जब ये दोनों समझ में आ गया तो अब तीसरी चीज है कि इसमें भी आप क्या कर सकते हैं? ऐसा इल्म जिसमें इल्मी तारीफ कर रहे हैं, ऐसा इल्म जिसमें जुमलों की तरकीब वो तरतीब ठीक है जिसमें जुमलों की तरतीब तरकीब या तरकीब तरतीब से बहस की जाए उसको नह कहते हैं तो इसमें भी हमने ये कहा कि जैसे इसका कीवर्ड हमने ये बताया उसी तरह से इसका कीवर्ड है जुमलों की तरतीबो तरकीब ये आप याद रखिएगा डेफिनेशन अपने अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं अगर लगा करके लेकिन इन लफ्ज इनको नहीं छोड़ेंगे इनको भी आप गायब नहीं करेंगे इनको भी अपने डेफिनेशन से अलग नहीं करेंगे बहस की जाए उसको इल्म नाक कहते हैं एग्जाम्पल इसके हम देते हैं आपको यहां पर एग्जाम्पल लिखते हैं एग्जाम्पल क्या है कि अहमद घर जा रहा है अब आप देखिए कैसे ये जो है आ, हर कोई इसमें लफ्ज ये भी लफ्ज है ये भी लफ्ज है, है ये सब लफ्ज ही लफ्ज है इसमें अगर इसकी तरतीब हम बदल देते हैं, तो थोड़ा सा क्या लगेगा अहमद जा रहा है घर तो देखिए यह अहमद जा रहा घर है किस तरह से लग रहा है सेंटेंस अच्छा नहीं लग रहा है तो इसी चीज पर काहे हम इस तरह का सेंटेंस इस तरह से लिख रहे हैं इसकी यह तरतीब क्यों है इन चीजों के बारे में बहस अगर करते हैं तो वो इलमें न करते हैं तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह से ये तीनों डेफिनेशन समझ में आ गई होंगी इनमें बराबर कह लीजिए ऐसा इन जिसमें जुमले की खूबसूरती से बहस की जाए जुमले की खूबसूरती से बहस की जाए उसको बलागत कहते हैं जिसमें शायरी से बहस की जाए, उसको अरूज कहते हैं तो हमारे सिलेबस में यही दोनों है और सर नख हम इस पर थोड़ा सा विस्तृत रूप से पढ़ेंगे चलिए फिर हम अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं तब तक के लिए खुदा हाफिज